उत्तराखंड एक ऐसा स्थान जहां प्रकृति प्रेमियों के लिए आनंद की अनुभूति है। यहाँ की सुंदर पहाड़ियाँ, गशिंग नदियाँ और शांत झीलों में खो जाना एक अलग ही सुकून है। वैली ऑफ फ्लावर्स, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क और चोपता की हसीन पहाड़ियाँ यहाँ के प्रकृति प्रेमियों को आकर्षित करते हैं। उत्तराखंड में ट्रैकिंग, पैराग्लाइडिंग और वाइल्ड लाइफ सफारी जैसे अनोखे अनुभव भी हैं। यहाँ की शांतता और प्रकृति का सौंदर्य दिल को छू लेता है। उत्तराखंड प्रकृति से प्रेम करने वालों के लिए सच में एक अनमोल अनुभव है।